अबाबील परिंदे की ऐसी जबरदस्त खासियतें जिन्हें जानकर आप हैरान रह जाओगे, और अल्लाह ने इतने ताकतवर हाथियों के लश्कर को एक छोटी सी चिड़िया के झुंड से खत्म करवाकर अपनी जबरदस्त पावर को साबित किया है। अबाबील एक अरेबिक वर्ड है जिसका मतलब होता है पक्षियों का झुंड। इस परिंदे का नाम स्विफ्ट है और इसकी खासियतें हैरान कर देने वाली हैं। यह परिंदा 10 महीनों तक लगातार हवा में उड़ सकता है बिना एक बार भी जमीन पर उतरे। अबाबील हवा में ही खाते हैं, पीते हैं, सोते हैं और यहाँ तक कि शादी भी हवा में करते हैं। और एक और कमाल की बात यह है कि यह परिंदा बिना रुके लगातार 40 घंटे तक उड़ सकता है।